बच्चों ये देखो टॉय कार। टॉय कार को हिंदी में खिलौना कार कहते हैं। खिलौना कार को बच्चे धक्का देकर चलाते हैं और खेलते हैं। बच्चों ये देखो टेडी बेयर। टेडी बेयर को हिंदी में टेडी बियर कहते हैं। टेडी बियर बहुत नरम होता है और बच्चे इसे गले लगाते हैं। बच्चों ये देखो डॉल। डॉल को हिंदी में गुड़िया कहते हैं। गुड़िया से बच्चे घर घर का खेल खेलते हैं। बच्चों ये देखो बॉल। बॉल को हिंदी में गेंद कहते हैं। गेंद उछलती है और इससे खेलना बहुत मजेदार होता है। बच्चों ये देखो टॉय ट्रेन। टॉय ट्रेन को हिंदी में खिलौना ट्रेन कहते हैं। खिलौना ट्रेन पटरी पर चलती है और बच्चों को बहुत पसंद आती है। बच्चों ये देखो बिल्डिंग ब्लॉक्स। बिल्डिंग ब्लॉक्स को हिंदी में ब्लॉक्स कहते हैं। ब्लॉक्स जोड़कर बच्चे घर और टावर बनाते हैं। बच्चों ये देखो पजल। पजल को हिंदी में पहेली खेल कहते हैं। पजल जोड़ने से दिमाग तेज होता है। बच्चों ये देखो रिमोट कंट्रोल कार। रिमोट कंट्रोल कार को हिंदी में रिमोट कंट्रोल कार कहते हैं। इसे रिमोट से चलाया जाता है और ये तेज दौड़ती है। बच्चों ये देखो टॉय रोबोट। टॉय रोबोट को हिंदी में खिलौना रोबोट कहते हैं। ये चल सकता है और आवाज भी निकालता है। बच्चों ये देखो टॉय प्लेन। टॉय प्लेन को हिंदी में खिलौना हवाई जहाज कहते हैं। बच्चे इसे उड़ाने का नाटक करके खेलते हैं। बच्चों ये देखो टॉय हेलीकॉप्टर। टॉय हेलीकॉप्टर को हिंदी में खिलौना हेलीकॉप्टर कहते हैं। ये घूमने वाले पंखों वाला खिलौना होता है। बच्चों ये देखो टॉय ड्रम। टॉय ड्रम को हिंदी में खिलौना ढोल कहते हैं। इसे बजाकर बच्चे संगीत जैसा खेलते हैं। बच्चों ये देखो टॉय गिटार। टॉय गिटार को हिंदी में खिलौना गिटार कहते हैं। ये बच्चों को संगीत में रुचि दिलाता है। बच्चों ये देखो यो-यो। यो-यो को हिंदी में यो-यो कहते हैं। यो-यो ऊपर नीचे चलता है और खेलना मजेदार होता है। बच्चों ये देखो स्पिनिंग टॉप। स्पिनिंग टॉप को हिंदी में लट्टू कहते हैं। लट्टू घुमाने पर गोल गोल घूमता है। बच्चों ये देखो काइट। काइट को हिंदी में पतंग कहते हैं। पतंग आसमान में उड़ती है और बहुत मजा आता है। बच्चों ये देखो टॉय किचन सेट। टॉय किचन सेट को हिंदी में खिलौना किचन सेट कहते हैं। इससे बच्चे खाना बनाने का नाटक करते हैं। बच्चों ये देखो स्टफ्ड बनी। स्टफ्ड बनी को हिंदी में खिलौना खरगोश कहते हैं। ये नरम खिलौना होता है और बच्चों को प्यारा लगता है। बच्चों ये देखो टॉय एनिमल फिगर्स। टॉय एनिमल फिगर्स को हिंदी में जानवरों के खिलौने कहते हैं। इनसे बच्चे जानवरों के नाम और पहचान सीखते हैं। बच्चों ये देखो एक्शन फिगर। एक्शन फिगर को हिंदी में एक्शन फिगर कहते हैं। यह सुपर हीरो जैसा खिलौना होता है और बच्चे इससे स्टोरी बनाकर खेलते हैं। उम्मीद है आपको 20 खिलौनों के नाम सीखना अच्छा लगा होगा। लाइक करें और अगला वीडियो जरूर देखें।